जी अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज एक हम बहुत सीरियस टॉपिक पे बात करने वाले हैं कि जिसमें जो एसी के इन्वर्टर कंप्रेसर हैं तो उसको हम किस तरह चेक कर सकते हैं, उनके हम पॉइंट जो हैं वो किस तरह फाइंड आउट कर सकते हैं। तो उसके लिए मैंने आपके सामने एक कंप्रेसर रखे हैं, दो चार जो मेरे पास मौजूद थे इतना, तो उस पर हम फाइनली ट्रेस आउट करते हैं कि किस तरह हम जो है इसका जो इसके पॉइंट्स हैं वो जिसको UVW के नाम से जाने जाते हैं पॉइंट को, तो फाइनली हम उनका चेक करते हैं कि हम उनको कैसे ट्रेस कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसका ये बोर्ड पकड़ते हैं, जो ये कि एक एसी का बोर्ड है इन्वर्टर का, ठीक है। तो इसके ऊपर आप नोट करेंगे, ये देखें, इसके ऊपर आप नोट करेंगे कि ये 3 पॉइंट इसके UVW, ठीक है। UVW 3 पॉइंट हैं इसके, तो तीनों पॉइंटों के साथ उनके कलर लिखे हैं। U ब्लू है, V येलो है और W रेड है। अब अक्सर इस तरह होता है कि कुछ कंपनीज़ के जो एसी हैं उनके ऊपर सिर्फ UVW लिखा होता है या कुछ भी नहीं लिखा होता, सिर्फ 3 पॉइंट छोड़े होते हैं। तो ये ग्री का एक 1.5 टन का बोर्ड है, तो इसके ऊपर तो लिखा हुआ है UVW। तो इधर से तो हमारे पॉइंट जो है वो फाइंड आउट हो जाते हैं कि कौन सा U है, कौन सा V है और कौन सा W है। लेकिन कंप्रेसर जो है, कंप्रेसर के ऊपर हम किस तरह फाइंड आउट कर सकते हैं कि U कौन सा है, V कौन सा है, W कौन सा है। तो ये हमारे पास कंप्रेसर है जो कि बिल्कुल ठीक है, जो कि हमने टेस्टिंग के लिए रखा हुआ है कि हम कोई भी पीसीबी अगर रिपेयर करते हैं तो इसके ऊपर हम प्रेशर लगा के चेक कर लेते हैं कि क्या वो पीसीबी प्रॉपर वर्क कर रही है कि नहीं। तो सबसे पहले जो सिंपली UVW ट्रेस कर कैसे करते हैं, तो अगर आप चेक करें तो मीटर के साथ इसको आप चेक नहीं कर सकते। उसकी वजह ये है कि जब आप इसको मीटर के ऊपर चेक करेंगे किसी एक पॉइंट पर रख के 1.3, दूसरे पॉइंट पे 1.3 सेम। अब हम अगर चेंज करते हैं इसके पॉइंट्स तो 1.3 1.3, ठीक है। मतलब कि इसके तीनों पॉइंट एक ही वैल्यू शो कर रहे हैं, मतलब कि UVW तीनों एक ही वैल्यू शो कर रहे हैं। तो अब हमारे पास अगर इसके ऊपर कुछ लिखा नहीं है, इसकी हमारे पास ऊपर वाले कवर नहीं है, इसका डिब्बी नहीं है, तो हम किस तरह फाइंड आउट करेंगे कि UVW कौन कौन से पॉइंट है। तो वो आप एक दफ़ा इसको समझ लें, नेक्स्ट आपको किसी डब्बी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी मीटर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो आपके माइंड में ऑटोमेटिकली फ़िट हो जाएगा। तो किस तरह फ़िट हो जाएगा, वो इस तरह फ़िट होगा। ये पॉइंट जिसके ऊपर हमारी डब्बी का पेच लगता है, ये पॉइंट जो इस पॉइंट के बिल्कुल सामने आएगा, बिल्कुल सामने आएगा, मतलब कि ये 3 पॉइंट, एक पॉइंट इसके बिल्कुल एग्जैक्ट सामने है। हर कंप्रेसर का जो किसी भी कंपनी का हो उसका एक पॉइंट बिल्कुल सामने होगा, या वो इस साइड पे सामने होगा या उसके अपोजिट वाली साइड पे सामने होगा, ठीक है। अब इसके 2 पॉइंट नहीं है, सिर्फ ये वाला पॉइंट एग्जैक्ट सामने है, तो इसको हम ड्रा करते हैं। ड्रा करके तो मैं आपको सारा समझाता हूँ कि हम UVW कैसे ट्रेस कर सकते हैं, ठीक है। ये मैंने जो है ना पेपर ले लिया आपको सिर्फ समझाने के लिए। अच्छा, ये एक हमारा जो है ना जिसके ऊपर हमारा कह लें कि नट लगता है, चलो नट मुझे बनाना नहीं आता, बहरहाल आप समझ जाएं कि जिसके ऊपर हमारा कवर लगता है, ये कंप्रेसर की बेस आ गई। अच्छा, अब जो पॉइंट इसके बिल्कुल एग्जैक्ट सामने आता है जी, ये पॉइंट, उसके बाद एक पॉइंट आता है इस तरह, एक पॉइंट आता है इस तरह, ठीक है। अब ये 3 पॉइंट जो, अब ये पॉइंट जो है बिल्कुल इसके सामने है, वो हमारा होता है U पॉइंट, ठीक है, U पॉइंट होता है। अब U तो हमारा ट्रेस आउट हो गया कि जो हमारे उस पिन के बिल्कुल सामने वाला पॉइंट होगा वो हमारा U पॉइंट हो जाएगा। लेकिन U से हम आगे V और W कैसे ट्रेस आउट कर सकते हैं, तो उसके लिए आपने इसको चलाना है, जिसका पॉइंट बिल्कुल इसके सामने होगा उसको आपने चलाना है एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। एंटी क्लॉकवाइज चलाएंगे तो जो उसके अगला पॉइंट होगा वो हमारा V होगा, जो लास्ट होगा वो ज़ाहिर बात है W होगा, ठीक है। अब अक्सर इस तरह होता है कि दूसरा कि जो हमारा ये हमारा वही नट वाला पॉइंट आ गया, अब जो
इसके सामने जो है वो इस साइड पे पॉइंट आ गया, ठीक है, जो इसके एग्जैक्ट सामने है वो हमारा पॉइंट उसके ऑपोजिट आ गया। पहले इस साइड पे था तो उसको हमने एंटी क्लॉकवाइज घुमाया तो हमारा यू वी डब्ल्यू निकल आया। अब अगर हमारा वो उसके ऑपोजिट है, मगर मतलब आप समझ जाएंगे कि ये इस तरह आ गया, यानी कि वो इस साइड पे था तो एंटी क्लॉकवाइज घुमाया, अब हमारा जो उसके सामने आया वो यू आ गया, ठीक है। अब जब हम इसको जो पॉइंट हमारा इस साइड पे आएगा, मतलब कि वो पिन के सामने था और ये पिन के अपोजिट मतलब कि दूसरी साइड पे चला गया, इसको हम क्लॉकवाइज कर लेंगे। क्लॉकवाइज अब करेंगे हम तो इसमें हमारी वी शेप ये बनी थी, ठीक है, यू से निकले 2 पॉइंट, इसमें भी हमारा बिल्कुल इसी तरह आ जाएगा, ये यू से निकले। अब अगर हमने हमारा पॉइंट यू ये वाला था उसकी बिल्कुल पिन के साथ था तो उसको हमने एंटी क्लॉकवाइज किया तो उसके वी डब्ल्यू दोनों निकल आए। अब अगर हम पिन उस साइड पे चली गई है, इसको हम क्लॉकवाइज करेंगे तो यू के बाद हमारा ये वी आ जाएगा और ये डब्ल्यू आ जाएगा। सिंपली कोई टेक्निकल टर्म नहीं है इसके अंदर, सिर्फ आपको एक दफ़ा ये दोनों समझने हैं, ठीक है। जो मेरे पास अभी ये कंप्रेसर आपने देख रहे हैं, ये मेरे पास घड़ी के कंप्रेसर है, ठीक है, घड़ी के कंप्रेसर है। अभी इसके ऊपर लिखा तो नहीं है कि ये पॉइंट कौन सा है उसके कौन से है। अब ये मेरे पास एक कंप्रेसर है, इसका जो है इसके ऊपर ये देखेंगे डिब्बी लगी है मेरे पास, ठीक है, ये डिब्बी आपको नज़र आ ही रही होगी। अच्छा, ये जो है इसका मैं नट उतार लेता हूँ ताकि आपको थोड़ा समझ में आ जाए। अच्छा, मैंने आपको क्या समझाया कि जो पॉइंट बिल्कुल सामने आ जाएगा वो कौन सा होगा, यू पॉइंट। अब इसका बिल्कुल करीब है यू पॉइंट, तो इसको हमने किस तरह घुमाना है, इसको हमने एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। एंटी क्लॉकवाइज के लिए आप समझें कि ये हमारा यू बिल्कुल सामने आ गया इसके, ठीक है। एंटी क्लॉकवाइज करेंगे यू वी डब्ल्यू, जो मैंने समझाया यू वी डब्ल्यू। अब फर्ज करें कि ये जो पिन के अपोजिट हमारी ये वाली पिन होती है, ये वाली थोड़ी सी इस साइड पे कर लें। अगर ये आपकी इस साइड पे आ जाए, यू इस साइड पे आ जाए, तो जब इसको हम इस तरह घुमाएंगे तो वी ये हो जाएगा, डब्ल्यू ये हो जाएगा, ठीक है। इसको हम सिर्फ वो मीटर एक मिलता है जिससे हम कह लें कि थोड़ा सा इसको चेक कर सकते हैं कि किस तरह इसको हम ट्रेस आउट करें, तो हर किसी के पास वो मीटर नहीं होता। तो फाइनली जो इसको समझने एक दफ़ा वो आपके लिए बहुत आसानी होगी। बहुत से कंप्रेसर इस तरह होते हैं कि टेक्नीशियन ज़रा चेक कर लेते हैं तो उसके अंदर जो है वो आपको ऊपर डब्बी नहीं लगी होती उसके, तो अगर डब्बी नहीं लगी हुई तो कोई मसला नहीं है, आप एक दफ़ा इसको सीखें तो आप इजीली जिधर मर्जी बैठ कर ट्रेस आउट कर सकते हैं। बस ये वाला मेथड एक समझ लें कि जो बिल्कुल सामने उसके पॉइंट होगा वो हमारा यू होगा, बेशक वो इस साइड पे हो, बेशक वो दूसरी साइड पे हो, अपोजिट साइड पे हो उसके। अगर बिल्कुल साथ होगा उसके तो उसको हम एंटी क्लॉकवाइज करेंगे तो हमारा वी डब्ल्यू निकल आएगा। अगर उसको हम क्लॉकवाइज करेंगे, अगर उस साइड पे क्लॉकवाइज कर लेंगे तो फिर भी वी डब्ल्यू निकल आएगा। तो सिंपली है। तो मैंने समझाते था कि मैं आपको एक दफ़ा समझा दूँ ताकि आप इजीली इसको समझ लें, क्योंकि मीटर के साथ अगर हम इसको चेक करेंगे, फ़र्ज़ करें से कंप्रेसर का पंप भी ख़राब है तो फिर भी वो अपनी वैल्यू वही शो करेगा कि जो एक न्यू कंप्रेसर शो करता है, तो उसको हम मीटर से ट्रेस आउट नहीं कर सकते। दूसरी एक और चीज़ जो मैं समझना चाहूँगा कि आपको सोच समझनी चाहिए वो ये, आप नया कंप्रेसर इंस्टॉल कर रहे हैं किसी के अंदर या कोई अल्ट्रेशन कर रहे हैं, कोई दूसरा कंप्रेसर इंस्टॉल कर रहे हैं किसी एसी के अंदर ही, तो अब उसके ऊपर आपकी वो डिब्बी नहीं लगी हुई तो कोई मसला नहीं है, आप उसका इसी तरह समझ से कनेक्शन कर दें। अगर फ़र्ज़ करें यू आपने ट्रेस कर लिया है तो वी और डब्ल्यू आपका मतलब कि आपको ट्रेस आउट नहीं हुआ, तो आप उसको कंप्रेसर को चलाएं, पीसीबी ऑन करें, उसको ऑन करें। अगर आपका डिस्चार्ज सेक्शन प्रॉपर निकल आया तो आपका कनेक्शन बेहतरीन गुड है। अगर आपका डिस्चार्ज सेक्शन नहीं निकला लेकिन कंप्रेसर आपका चल रहा है तो आप उसका यू लगा रहने दें, वी और डब्ल्यू आप चेंज करें, आपका कंप्रेसर ठीक है। मतलब कि जो पीसीबी आपका कंप्रेसर चला रही है, अगर आप थोड़े से कनेक्शन उसके उल्टे कर देंगे तो वो जल नहीं जाएगा, वो उसके ऊपर पीछे सेफ्टी लगी होती है, वो 1 सेकंड या 2 सेकंड के लिए चलेगा या 5 सेकंड के लिए चलेगा, कंप्रेसर बंद हो जाएगा। उसको उससे आपको आइडिया हो जाएगा कि हमारे कनेक्शन का कोई इशू है। सिंपली है, टेंशन परेशान होने की ज़रूरत ही नहीं है। तो मैंने सोचा था कि आपको एक दफ़ा समझा दूँ ताकि आपके लिए आसानी पैदा हो जाएगी किस तरह हम इसको ट्रेस आउट कर सकते हैं। तो बहुत शुक्रिया सर, अल्लाह हाफिज़।